हाय एवरीवन, हाउ आर यू? कैसे हैं गाइस? सब ठीक ठाक हैं। मैं आपका दोस्त, आपका भाई डॉक्टर नुमान गाजी, आपका हादिम, आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। कैसे हैं सब दोस्त? 3 मंथ्स और ये 3 महीने आपके बगैर मेरे भी गुजरे हैं। आप लोगों के लिए मैं वीडियो अपलोड नहीं कर सका और आप लोगों को मैंने बहुत मिस किया। जो मुर्गबानी के मुतल्लिका अफराद हैं, जो मुर्गबानी का शौक़ करते हैं, वो मेरी बात को समझ सकते हैं कि मैं क्यों 3 महीने आप लोगों के साथ एक्टिव नहीं हो सका। मेरा मसरूफ़ था, सीज़न ऑन था और इस वजह से जो है आप लोगों के लिए वीडियोस नहीं बना सका। लेकिन अभी इंशाअल्लाह मेरे पास टॉपिक्स का ढेर लगा हुआ है जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा और मज़े मज़े की वीडियोस आपके लिए अपलोड करूंगा और आपको वो वीडियोस बताऊंगा, वो चीज़ें बताऊंगा वीडियोस में प्रैक्टिकली करके, जो कि आपने आज से पहले नहीं देखी होगी, ठीक है, और नहीं की होगी। और मेरा मकसद भी यही होता है वीडियो बनाने का कि आप लोगों को जो मेरे पास इल्म है या जो मेरे पास तजर्बा है मैं आपके साथ शेयर करूं, ठीक है, ताकि आप लोगों के इल्म में भी इजाफा हो। ख़ास तौर पर न्यू स्टार्टर, उस्तादों के लिए नहीं, उस्ताद हजरात तो वो बड़े लोग हैं, मैं न्यू स्टार्टर्स की बात कर रहा हूँ। तो आज की वीडियो की तरफ आने से पहले मैं आप लोगों के साथ एक मामले पे बात करना चाहता हूँ। कोविड-19 जो ये मौजूदा सूरत हाल चल रही है, कोविड-19 जिसे हम लोग कोरोना वायरस के नाम से भी जानते हैं, ये पूरी दुनिया इस वक्त इसकी लपेट में आई हुई है और पूरी दुनिया परेशान है। मैं वैसे बहुत से निजी चैनल्स और सरकारी चैनल्स पे इसके मुतल्लिक बताया जा चुका है और बताया जा भी रहा है, लेकिन मैं अपने चैनल के थ्रू आपको जो पैगाम देना चाहता हूँ, मेरे प्यारे भाइयों, मेरी बहनों, मेरे दोस्तों, मेरे फॉलोअर्स जितने भी हैं, मेरा यही पैगाम है कि यार अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह ताला की ज़ात पाक से माफ़ी मांगें, अस्तगफिरुल्लाह करें, इस्तिग़फ़ार कसरत से करें, अल्लाह ताला का ज़िक्र कसरत से करें, रातों को उठ के करें और अल्लाह ताला की ज़ात पाक हम सब को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। ये ही एक वाहिद हल है और ये ही एक वाहिद रास्ता है जो कि मुझे, मेरी जो नाकस जो मेरी अकल है उसके मुताबिक मुझे नज़र आ रहा है। अल्लाह ताला का ज़िक्र करें, अल्लाह ताला से माफ़ी मांगें, नमाज कायम करें और कोशिश करें कि रोज़े रखें। अल्लाह ताला की ज़ात पाक हमें इस मामले से बचा ले। ये सिर्फ़ उसी के हाथ में है और ये किसी डॉक्टर के हाथ में नहीं है, किसी के हाथ में नहीं है। ये बस ये जो है ना, मेरा आपको पैगाम था कि अस्तगफिरुल्लाह कसरत से करें। ये अल्लाह ताला की ज़ात पाक हमसे नाराज़ है, सिर्फ़ यही मामला है मेरे भाई लोग, और तो कोई किसी नतीजे पे जो है ना मैं नहीं पहुंच सका। और एहतियात करें, लाजमी है, ठीक है, एहतियात भी लाजमी है। खुदा भी उनकी मदद करता है जो अपनी मदद आप करते हैं। तो बराह करम एहतियात करें, घरों में रहें, कोशिश करें बाहर ना निकलें, ठीक है। अगर बड़ी ही मजबूरी है, बाहर निकलना पड़ भी रहा है तो मास्क ज़रूर पहनें, मास्क के बगैर बिल्कुल ना निकलें। ग्लव्स ज़रूर इस्तेमाल करें, लेटेक्स ग्लव्स इस्तेमाल करें, कोई किसी किस्म का ग्लव्स इस्तेमाल कर लें, ताकि क्योंकि ये हमारे हैंड ही हैं जो जरासीम कैरी कर सकते हैं, ठीक है, ईजीली, ठीक है। किसी भी जगह पे जाके लगेंगे तो ये हमारे हाथों के ज़रिए हमारे घर में दाखिल हो जाएंगे और हमारे अंदर भी दाखिल हो जाएंगे। एहतियात करें, ग्लव्स पहने, मास्क पहने और घर में रहें। एक दूसरे से मेल जोल कम करें, दोस्त अहबाबों से मेल जोल ज़रा कम कर दें, ठीक है। ये मेरा पैगाम है। और अस्तगफिरुल्लाह ये कसरत से करें मेरे भाई लोग। नमाज कायम करें, अल्लाह ताला से माफ़ी मांगें, वो ज़ात पाक हमें माफ़ कर देगी, तभी ये मामले ठीक होंगे। बस अपना और अपने बच्चों का और सब का ख्याल रखें। और अभी मैं आपके वीडियो की तरफ लेके चलता हूँ। मेरा आज की वीडियो बनाने का एक मकसद ये भी था, आप लोगों के साथ ये कोविड-19 के मुतल्लिक अपना पैगाम शेयर करना। ओके, चलें अभी आपको इंशाल्लाह मैं वीडियो की तरफ लेके चलता हूँ। अभी मेरा कैमरामैन जो है वो वीडियो को पॉज कर देगा। स्टार्ट। जी दोस्तों, अभी आज की वीडियो की तरफ आते हैं। मैं आपको बताऊंगा कि जी
बत्ती करने का जो तरीका है, जो कि सदियों से चलता आ रहा है जी, उसके मुतल्लिक आपसे थोड़ी सी डिस्कस करूँगा कि जो बत्ती जो करते हैं वो किस तरह से करनी है और किस चीज़ से करनी है। ये ज़रा इसके जानवर के परों को कवर कर लिया करें, क्योंकि कुंडे जो हैं जानवर फड़फड़ाते हैं और कुंडे टूट जाते हैं। ठीक है, अच्छा ये देखें जी, ये है जी, ये पंख है जी मुर्गे का, ये पंख है मुर्गे का। ठीक है, बात दोस्त शायद मेरी इस बात से इख्तिलाफ करें, ठीक है, लेकिन मेरे ख्याल से ये सबसे बेस्ट है बत्ती गले को साफ़ करने के लिए, गले का रेशा साफ़ करने के लिए ये सबसे बेस्ट है। करना क्या है जी, इसको ऐसे गीला कर लें पानी के साथ और फिर इसको खोल लें इस तरह से, और मुर्गे का मुंह पकड़ें इस तरह करके, इसको गले में फेरें, और ये देखें जी, ये सारा रेशा जो है ये साथ लिपट के जो है ना ये आ गया है। और फिर इसको पानी के साथ जो है ऐसे करके साफ़ कर लें। ठीक है जी, ऐसे ये तरीका आपने रिपीट करना है 2 से 3 दफ़ा। मुर्गे के गले में गला खोलें, ऐसे करके गले में मारें, और ये बहुत आसान है और मुर्गे को तकलीफ़ भी कोई नहीं होती इससे। ठीक है, जो बत्तियां हम लोगों ने दूसरी बनाई होती है, देखें जी, ये देखें जी, ये सारा रेशा लगा हुआ है। ठीक है, इसको ऐसे करके साफ़ कर लें। और ये मैं आपको बताता हूँ, ये देखें, आपने ये बत्ती में आपको बनाने का तरीका, ये मैंने ये बत्ती बनाई हुई है ऑलरेडी, ये टेप लपेटी हुई है। ठीक है, आप इस तरह से कोई भी पंख ले सकते हैं। ठीक है, और ऐसे कोई टेप लेकर, जैसे कि ये टेप है, ठीक है, मैं आपको ये बना के दिखा देता हूँ। ये कोई मुश्किल काम नहीं है जी, ये बड़ा आसान है। ये देखें, ऐसे पंख लें। ठीक है, पंख लें, पूरा पंख लें, ज़रा चौड़ा पंख हो जिसके इस साइड पे भी बाल पूरे हों, इस साइड पे भी बाल पूरे हों। ठीक है, और ताकि ये बाल पूरे होंगे तो ये बाल जो हैं अंदर फिर सारे जब फिरेंगे इसके गले में तो सारी कोई भी रेशा वगैरह, कोई मवाद वगैरह गंदा वो जो है ना वो बाहर लेके आ जाएंगे। और ये देखें जी, ऐसे करके इसकी जो ये बैक साइड है पंख की, ठीक है, डुंडली जिसको आप कह लें, ठीक है, उधर जो है ना आपने ये टेप लपेटनी है ऐसे करके। ठीक है जी, ये देखें, ये देखें जी, ये टेप मैंने लपेट दी है। ठीक है, अभी ये जब आप मुर्गे के गले में एंटर करेंगे तो ये आपका जो है ना ये हैंडल बन गया है एक किस्म का, जो कि आप इजीली जो है ना आप ऐसे इसको अब अपने हाथ में मूव कर सकते हैं, ये इसलिए है। ठीक है, अदरवाइज़ तो ये बत्तियां भी हैं जी हमारे पास, ये जो पुराना हमारा स्टाइल चल रहा है। ठीक है, लेकिन ये बत्तियां जो हैं ये मेरे भाई ये ठीक है, इस पुराने ज़माने से चलती आ रही हैं, लेकिन ये गले में इंसर्ट करनी और ये गले में जाकर इसको फेरना, ठीक है, ये जो है ना ये मामला इतना इजी नहीं है मुर्गे के लिए, जानवर के लिए, परिंदे के लिए इतना इजी नहीं है जितना इजी के ये है। ठीक है, जितना इजी ये मामला है वो ये इससे तंगी होगी जानवर को, आप खुद महसूस करें, इससे तंगी होगी जानवर को, और सफाई का मेयार भी वो नहीं होगा जो इसके साथ होगा। ठीक है, तो बाज़ दोस्त अहबाब शायद मेरी इस बात से इख्तिलाफ़ करें और कहें कि ये पता नहीं डॉक्टर साहब तो शायद पागल हो गए हैं कि जो कि अजीबो गरीब किस्म की हमें नई नई उस्तादियाँ बता रहे हैं। तो भाई ये कोई उस्तादी नहीं है, ये सिर्फ एक मेरा तजर्बा है। ठीक है, और पूरी दुनिया में ऐसे हो रहा है। ठीक है, जो जिन लोगों को आप लोग देख देख के मुर्गबाजी अपनी इम्प्रूव कर रहे हैं ना, वो सब लोग ऐसे ही करते हैं। ठीक है, तो जो है कोई मैं आपको उस्तादी नहीं बता रहा, कोई आपको मैं इस तरह की कोई गलत चीज़ नहीं बता रहा, ये इफ़ेक्टिव चीज़ है, ये आप करके देखें, और ये जो है मामला ये आपके जानवरों का गला भी साफ़ रहेगा। और बत्ती करें, ये क्या करें, जानवरों को 2 टाइम किया करें, सुबह और शाम। ठीक है, आपके जानवर हेल्दी रहेंगे, तंदुरुस्त रहेंगे और एक्टिव रहेंगे। तो आज की मेरी वीडियो बनाना आपके लिए, एक तो आपको पैगाम देना था, वो भी मैंने आपको आपके साथ शेयर करना था, और दूसरा ये बत्ती बनाने के बत्ती के मतलब बत्ती आपने जो है ये इस तरीके से करनी है। बाकी इंशाल्लाह अभी नेक्स्ट आपके लिए वीडियोस मैं बनाता रहूँगा और अपलोड करता रहूँगा अपने चैनल पे।
لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے میرا یوٹیوب چینل نعمان غازی کے نام سے اینڈ فیس بک غازی اصیل کے نام سے، اینڈ دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.